बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाए जा रहे हैं रेड चिकन चिली, जो हम रेस्टोरेंट में खाते हैं। चाइनीज़ हमको बहुत पसंद आता है, लेकिन हम घर में नहीं बनाते हैं। घर में बनाने के लिए बहुत इजी और बहुत आसानी तरीके से बनता है। ना इसमें मसाले पीसने पड़ते हैं, ना कुछ करना पड़ता है। चलो अब हम बनाना शुरू करते हैं चिकन चिली। चिकन चिली बनाने के लिए हमें लगने वाली चिकन, शिमला मिर्च, प्याज बड़ी कतरी हुई और 3 से 4 हरी लाल मिर्च, 1 इंच अदरक का टुकड़ा, 4 से 5 कलियां लहसुन की और 1 बड़ी अदद प्याज और 1 टेबल स्पून काली मिर्च, कॉर्नफ्लोर, सोया सॉस, विनेगर और तेल। हम सबसे पहले चिकन मैरिनेट करेंगे, जिसमें हाफ स्पून नमक डाले हमने, काली मिर्ची डालेंगे, और 1 टेबल स्पून सोया सॉस, और कॉर्नफ्लोर डाल के इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और 15 से 20 मिनट के लिए मैरिनेट के लिए हम इसको रख देंगे। शिमला मिर्च और प्याज को हम सौते कर लेंगे। ग्रेवी बनाने के लिए इसको हम थोड़ा सा सौते कर लेंगे। अभी हम इसको निकाल लेंगे। थोड़ा सा ऑयल डालेंगे, हम चिकन को भी सौते कर लेंगे, ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा। चिकन हाफ कुक हो चुकी है। अभी हम इसको एक अलग बर्तन में निकाल लेंगे। अभी हम ग्रेवी बनाएंगे। इसके लिए ऑयल डालें, इसमें प्याज डालेंगे, हल्की प्याज गुलाबी हो चुकी है। इसमें हम अभी अदरक, लहसुन और लाल मिर्च डाल देंगे। इसको भी इसके साथ में सौते करेंगे। अभी इसमें हम चिकन डाल देंगे। इसको मिला लेंगे अच्छे से। गैस को स्लो कर देंगे। अब इसमें हम सोया सॉस डालेंगे। एक चम्मच विनेगर डालेंगे और इन सबको अच्छे से मिला लेंगे। ग्रेवी के हिसाब से नमक डाल देंगे, जायके के हिसाब से। हाफ टी स्पून ब्लैक काली मिर्च पाउडर डालेंगे। अब इसमें हम पानी मिला लेंगे, जितनी ग्रेवी थी उसकी। इसमें मैं भी 2 गिलास पानी मिला लूँगी। दो गिलास पानी डाली मैंने इसके अंदर ग्रेवी बनने के लिए। ग्रेवी ऐसी पतली नहीं रहेंगी, इसमें भी बॉईल होने लगेगा तो कॉर्नफ्लोर मिला के डाल देंगे। अब इसमें हम शिमला मिर्च और प्याज जो फ्राई करके रखे थे उसको डाल देंगे। इसमें भी हम हरी प्याज की पत्ती डाल रहे हैं।
और कॉर्नफ्लोर है, जिसको हमने 1 टेबल स्पून कॉर्नफ्लोर को आधी कटोरी पानी में मिलाया है, वो इसके अंदर मिला लेंगे ग्रेवी ठीक होने के वास्ते। ठीक हो चुका है, चिकन चिली हमारी तैयार हो चुकी है। अभी हम बॉल में सर्व कर रहे हैं। और मज़ेदार चाइनीज़ रेसिपीज़ के लिए हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए।